A very good morning to all of you. Today we are going to start with our chapter number 15 and 6th chapter of second book, The Crisis of Democratic Order. In this, the main crisis which we have to discuss is the emergency which was imposed in India in June 1975. But regarding that, we must learn, we must keep three things in our mind, that were 1962 the China de Naar war, India the and 1965 the Pakistan de Naar war, then 1971 the general elections. First of all, the first topic is economic context. Under economic context, in the elections of 1971, Congress ne slogan ditta si garibi hatao da. Lekin India the social the economic condition 1971 the 72 tak ande kuch bhi improve nahi hui. Moreover, 1971 ਦਾ Bangladesh crisis ਨੇ Indian economy ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਝੰਜੋੜ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ. ਕਾਫੀ strain, ਕਾਫੀ ਭਾਰ Indian economy ਦੇ ਉੱਤੇ ਪੈ ਗਿਆ ਜਦੋਂ 80 ਲੱਖ ਲੋਕਾਂ ਨੇ border cross ਕਰਕੇ East Pakistan ਤੋਂ India ਦੇ ਵਿੱਚ entry ਕੀਤੀ. And this was followed by a war with Pakistan, and after that Bangladesh was established. It came into birth. After that, US government ne sari di sari help jo India nu de rahi si, oh sari di sari help den to mana kar ditta, bilkul band kar ditti. International market de vich ek ajehi ghatna hoi jehde ki aam lokan di economic life nu bahut zyada prabhavit kardi hai, that oil prices increased many fold during this period. Is period de vich jadon oil de prices, tel de dam ਵੱਧ ਗਏ, ਤਾਂ ਉਸ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਐਸੈਂਸ਼ੀਅਲ ਕਮੋਡਿਟੀਜ਼, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰਾ ਦਾ ਸਾਰਾ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਆਇਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਬੇਸਡ ਹੈ, ਤਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਐਸੈਂਸ਼ੀਅਲ ਕਮੋਡਿਟੀਜ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਾਈਸਿਸ ਵੀ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧ ਗਏ. ਦ ਪ੍ਰਾਈਸਿਸ ਇੰਕਰੀਜ਼ਡ ਬਾਈ 23% ਇਨ 1973 ਐਂਡ 30% ਇਨ 1974. ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਾਈ ਲੈਵਲ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਦੇਖ ਕਰ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਤਕਲੀਫਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਫੀਕਲਟੀਜ਼ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧ ਗਈਆਂ. ਐਂਡ ਦੇਰ ਵਾਸ ਇੰਡਸਟਰੀਅਲ ਗਰੋਥ ਵਾਸ ਵੈਰੀ ਲੋ ਐਂਡ ਅਨਇੰਪਲੋਇਮੈਂਟ ਵਾਸ ਵੈਰੀ ਹਾਈ ਇਨ ਦਾ ਰੂਰਲ ਏਰੀਆਜ਼. ਰੂਰਲ ਏਰੀਆਜ਼ ਵਿੱਚ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਬਹੁਤ ਵੱਧ ਗਈ ਅਤੇ ਇੰਡਸਟਰੀਅਲ ਗਰੋਥ ਬਹੁਤ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਈ. ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਇਸ ਇਕਨੋਮਿਕ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਉਭਾਰਨ ਲਈ, ਆਪਣੇ ਖਰਚਿਆਂ ਨੂੰ ਰਿਡਿਊਸ ਕਰਨ ਲਈ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਸਾਰੀ ਦੀ ਸਾਰੀ ਆਪਣੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਐਮਪਲੋਈਜ਼ ਦੀ ਸੈਲਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਫਰੀਜ਼ ਕਰ ਦਿੱਤਾ. ਐਂਡ ਦਿਸ ਕੋਜ ਦ ਡਿਸਸੈਟਿਸਫੈਕਸ਼ਨ ਅਮੰਗ ਦ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਐਮਪਲੋਈਜ਼ ਆਲਸੋ. ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਐਮਪਲੋਈਜ਼ ਵੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਤੋਂ ਤੰਗ ਆ ਗਏ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੈਲਰੀਜ਼ ਨਾ ਮਿਲੀਆਂ. ਐਂਡ ਮੋਰ ਓਵਰ ਮੌਨਸੂਨਸ ਫੇਲਡ ਇਨ ਦ ਈਅਰ 1972-73 ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਨਸੂਨਸ ਇੰਨੀਆਂ ਖਰਾਬ ਹੋਈਆਂ ਕਿ ਉਹ ਨਾ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋਈਆਂ, ਜਿਸ ਦੇ ਕਰਕੇ ਐਗਰੀਕਲਚਰਲ ਪ੍ਰੋਡਕਟੀਵਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਡਿਕਲਾਈਨ ਆਇਆ. ਫਸਲ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਅੱਛੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਐਂਡ ਫੂਡ ਗ੍ਰੇਨ ਆਊਟਪੁੱਟ ਡਿਕਲਾਈਨਡ ਬਾਈ 8%. 8% ਤੱਕ ਕੱਟ ਪੈਦਾਵਾਰ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਦੇਖੀ ਗਈ. ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਰ ਇੱਕ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਦੇਰ ਵਾਸ ਡਿਸਸੈਟਿਸਫੈਕਸ਼ਨ, ਅਸੰਤੋਸ਼ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਹਰ ਇੱਕ ਵਰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹਰ ਇੱਕ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ. ਇਸ ਅਨਰੈਸਟ ਦੇ ਕਰਕੇ, ਡਿਸਸੈਟਿਸਫੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਕਰਕੇ, ਦੇਅਰ ਆਰ ਸਰਟਨ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲਸ ਵੇਅਰ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਅਨਰੈਸਟ ਹੈਵ ਬੀਨ ਸੀਨ ਇਨ ਦਾ 1960s ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਦੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਦੇਖੇ ਗਏ ਗੁਜਰਾਤ ਔਰ ਬਿਹਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਐਂਡ ਮੋਰ ਓਵਰ ਕੁਛ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼, ਮਾਰਕਸਿਸਟ ਗਰੁੱਪਸ ਦੀ ਕੁਛ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਵੀ ਅਜਿਹੀਆਂ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟਰੀ ਫਾਰਮ ਆਫ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਵੀ ਬਿਲੀਵ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀਆਂ ਸੀ. ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਰਮਸ ਉਠਾਏ, ਕੁਛ ਅਜਿਹੀਆਂ ਟੈਕਨੀਕਸ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਓਵਰਥਰੋ ਕਰਨ ਦਾ ਪ੍ਰਯਾਸ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਸਿਸਟਮ ਸੈਟਅਪ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ. ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਕਸਿਸਟ ਲੈਨਿਨਿਸਟ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ. ਮੇਨਲੀ ਇਫ ਵਿਲ ਗਿਵ ਦ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੈਟ ਯੂ ਕੈਨ ਸੀ ਇਨ ਵੈਸਟ ਬੰਗਾਲ, ਦ ਮਾਰਕਸਿਸਟ ਐਂਡ ਲੈਨਿਨਿਸਟ ਕੈਨ ਬੀ ਈਜ਼ਲੀ ਸੀਨ, ਵੇਅਰ ਦ ਸਟੇਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਟੁੱਕ ਵੇਰੀਅਸ ਸਟ੍ਰਿਕਟ ਸਟੈਪਸ ਟੂ ਸਪਰੈਸ ਦੈਮ. ਉੱਥੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਬਾਉਣ ਦੀ ਪੂਰੀ ਪੂਰੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਬਾ ਨਹੀਂ ਪਾਏ. ਨਾਓ ਦ ਮੇਜਰ ਟੋਪਿਕ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਡੂ ਹੇਅਰ ਇਜ਼ ਗੁਜਰਾਤ ਐਂਡ ਬਿਹਾਰ ਮੂਵਮੈਂਟਸ. ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਇਨ ਗੁਜਰਾਤ ਐਂਡ ਬਿਹਾਰ.
बोथ वर कांग्रेस रूल्ड एरिया स्टेट्स थे, जिथे कि द डेट विच यू हैव टू लर्न इज जनवरी 1974 दे गुजरात दे विच स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट हुई, उन्होंने एजिटेशन स्टार्ट कर दी। द मेन रीजन वॉज दैट रीज़न की सी स्टूडेंट्स ने प्रोटेस्ट करन दा कि उन्होंने देखा कि फूड ग्रेन्स, कुकिंग ऑयल, असेंशियल कमोडिटीज़ दे प्राइसेस दे विच बहुत ज़्यादा हाइक आ रहा है। मोरओवर करप्शन भी हर जगह ते काफ़ी बढ़ गई है। तो प्रोटेस्ट के दे करके स्टूडेंट्स ने जो प्रोटेस्ट स्टार्ट की थी ते मेजर पोलिटिकल पार्टीज जिहड़ी ओपोजिशन विच सी उन्होंने भी उन्होंने ज्वाइन कर दिता। एंड दिस बिकेम अ वाइड स्प्रेड लीडिंग टू द इम्पोजिशन ऑफ प्रेजिडेंट्स रूल इन द स्टेट। ओपोजिशन पार्टी ने यह डिमांड की थी कि फ्रैश इलैक्शन करवाए जा स्टेट दे विच। मोरारजी देसाई जिहड़ा कि एक राइवल सी इंदिरा गांधी प्राइम मिनिस्टर दे एंड ही बिलोंग टू कांग्रेस ओ पार्टी, ही अनाउंस दैट ही विल गो ऑन एन इनडेफिनिट फास्ट। अगर फ्रैश इलैक्शन नहीं होंगे ने तो वह जदों तक फ्रैश इलैक्शन नहीं होंगे उदों तक वह व्रत से एक अनशन से बैठ जाएंगे। तो इन्हों इंटेंस प्रैशर के करके स्टूडेंट साइड के प्रैशर के करके गवर्नमेंट नो असैम्बली इलैक्शन वर हैल्ड एंड दीज वर दिस प्रोटेस्ट वर सपोर्टेड बाय ओपोजिशन पोलिटिकल पार्टीज ऑल्सो। एंड असैम्बली इलैक्शन वर हैल्ड इन गुजरात इन विच कांग्रेस फेस्ड अ वेरी शेमफुल डिफीट इन द इलैक्शन ऑफ June 1975. If we see the March 1974, the students protest was organized in the state of Bihar. Bihar de vich students ne protest start kar ditti. A mainly rising prices de food scarcity, food di kami aa gayi si. State de vich kafi unemployment te corruption si. Inna reasons te karke Bihar de vich vi students ne protest karna start kar ditta. Ek पॉइंट के आधार पर उन्होंने जय प्रकाश नारायण नारायण जिन्होंने जिन्होंने जे पी के नाम के नाल जानिया जाता सी, वो एक एक्टिव पॉलिटिक्स तो उन्होंने त्याग दिता सी, संन्यास लै लिया सी, ते सोशल वर्क वाल इनवॉल्व सी। उन्होंने इस मूवमेंट नू लीड किया, लेकिन उन्होंने एक कंडीशन रखी दैट आई विल जॉइन दिस मूवमेंट ओनली ऑन टू इशूज, only on two conditions that it will remain non-violent. सारी की सारी movement non-violent रहेगी and moreover it will not limit itself to Bihar. सिर्फ बिहार तक नहीं ये movement चलानी, जबकि सारे के सारे भारतवर्ष में सारे के सारे भारत के movement नू असी फैलाना है। This was his condition with before accepting to join this students protest. सो जो स्टूडेंट का मूवमेंट से इन्हें एक पोलिटिकल कैरेक्टर एज्यूम कर लिया, नैशनल अपील के तौर पर लोग हर एक वॉक तो हर एक स्फेयर्स के लोगों ने इस मूवमेंट को ज्वाइन किया। जयप्रकाश नारायण ने डिमांड की कि कांग्रेस गवर्नमेंट जी बिहार के उसनों हटा दिता जाए, उन्होंने डिसमिस किया जाए। एंड ही गेव अ कॉल फॉर टोटल रेवोल्यूशन इन सोशल, इकनोमिक एंड पोलिटिकल स्फेयर्स। हर एक फील्ड दे विच उन्होंने कहा कि हर एक फील्ड दे विच पूरी संपूर्ण क्रांति दोबारा आ सके, ताकि असी एक ट्रू डेमोक्रेसी दोबारा एस्टैबलिश कर सकीए। काफ़ी सारे बंस हुए, घिराव हुए, स्ट्राइक्स हुए, बट आफ्टर दैट दे वर ऑर्गेनाइज इन प्रोटेस्ट अगेंस्ट द बिहार गवर्नमेंट, बट द गवर्नमेंट हाउएवर रिफ्यूज टू रिज़ाइन। गवर्नमेंट ने रिज़ाइन करने से बिल्कुल ही मना कर दिया, गवर्नमेंट ने रिज़ाइन नहीं किया। जयप्रकाश नारायण द्वारा बिगिन की गई ए मूवमेंट, ए उन्होंने कोशिश की कि ए बिहार तो निकल के बाकी इंडिया दे पार्ट्स दे विच भी फैल जाए, ते ओ फैल भी गई। एंड अलोंग विद द साइड ऑफ एजिटेशन इस दे नाल नाल द जेडे रेलवेज दे एम्प्लॉयज सी उन्होंने नेशन वाइड स्ट्राइक की कॉल दे दी। एंड ते इस तरह सारा का सारा कंट्री एक तरह के नाल पैरालाइज होन दे कगार ते खड़ा हो गया। 1975 में जेपी ने जयप्रकाश नारायण जी ने एक पीपल्स मार्च जिहड़ी कि पार्लियामेंट तक जानी सी वो एक ऑर्गेनाइज करन दी कॉल दित्ती, ते उन्हां दी लीडरशिप लीडिंग भी कीती। ते ए इंडिया दी एक बहुत वड्डी सब तो वड्डी पोलिटिकल रैलीज जिहड़ी कि हुण तक
कैपिटल सिटी के करवाई गई सी। उन्होंने सारिया रैलीज़ के सब तो वड्डी रैली ए रैली सी। इन दिस लार्जेस्ट रैली ही वॉज जयप्रकाश नारायण। ही वॉज सपोर्टेड बाय नॉन कांग्रेस ऑपोजिशन लीडर्स लाइक ऑपोजिशन पार्टीज लाइक भारतीय जनसंघ, कांग्रेस हो, भारतीय लोकदल, सोशलिस्ट पार्टी एंड अदर्स। ये सारी की सारी पार्टीज इस करके जयप्रकाश नारायण का सपोर्ट कर रही सी क्योंकि वो उन्होंने एक इंदिरा गांधी के अल्टरनेटिव रूप के वेख रही सन। ये सारी की सारी मास एजिटेशन दे विच वो चाहुंदियां सी कि इंदिरा गांधी की थान पर जयप्रकाश नारायण देश के प्राइम मिनिस्टर के रूप में बैठन। हाउएवर जयप्रकाश नारायण की पॉलिसीज़ तो उन्होंने आइडियाज़ के अगेंस्ट काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिजम सी एंड मास एजिटेशन के भी जेडे एजिटेशन चला रहे सी। बट बोथ गुजरात एंड बिहार एजिटेशन वर सीन एज एंटी कांग्रेस क्योंकि ये दोनों अजिहे स्टेट से जिथे कांग्रेस की गवर्नमेंट सी। तो इन स्टेट्स के दोनों ही एजिटेशन एंटी कांग्रेस के रूप में ही देखे गए, कांग्रेस विरोधी प्रोटेस्ट के रूप में ही देखे गए। बिहार और गुजरात की एजिटेशन ये कांग्रेस एंटी तो सी ही बट दे वर नॉट अपोजिंग द स्टेट गवर्नमेंट। दे वर सीन एज द प्रोटेस्ट अगेंस्ट द लीडरशिप ऑफ इंदिरा गांधी एट द सेंटर। शी बिलीव्ड दैट द मूवमेंट वॉज मोटिवेटेड बाय परसनल ओपोजिशन टू हर। वो सारे लीडर्स के पार्टीज जेडे ये चाहते सी कि सेंटर के इंदिरा गांधी की सरकार ना हो, उन्हां सारिया लीडर्स ने ही बिहार के गुजरात के इन्हां एंटी कांग्रेस प्रोटेस्ट नूं हवा दित्ती। तो उन्होंने अपने इस प्रोटेस्ट के थ्रू स्टूडेंट्स के थ्रू ये प्रोटेस्ट करवाई। वन ऑफ द लार्जेस्ट स्ट्राइक दैट टुक प्लेस इन इंडिया दैट वॉज रेलवे स्ट्राइक ऑफ 1974। वट एक्चुअली हैपन द नैशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी फॉर रेलवे मैन स्ट्रगल दैट वॉज लैड बाय जॉर्ज फर्नांडिस। उन्होंने एक कॉल दी नेशन वाइड स्ट्राइक की जिदे करके जिदे विच एक डिमांड सी रेलवे एम्प्लॉयज़ की कि उन्हों का बोनस ते सर्विस कंडीशनस दे विच कुछ डिमांड सी। इस बेस ते सारे एम्प्लॉयज़ ने एक नेशन वाइड स्ट्राइक की कॉल दी। द गवर्नमेंट ये सारी डिमांड्स नू अपोज कर रही सी। सो द एम्प्लॉयज़ ऑफ इंडियाज़ लार्जेस्ट पब्लिक सैक्टर अंडरटेकिंग वेंट ऑन अ स्ट्राइक इन May 1974। लेकिन इस स्ट्राइक ने लेबर अंडरेस्ट दे विच भी योगदान पाया और लेबर अंडरेस्ट भी बहुत ज़्यादा हो गई क्योंकि इसने कुछ अजिहे इशूज़ नू खड़ा किया जिमें कि वर्करस की कि राइट्स होनी चाहिए ने, वेदर द एम्प्लॉयज़ ऑफ एसेंशियल सर्विसेज शुड अडोप्ट मेजर्स लाइक स्ट्राइक्स क्योंकि रेलवेज एसेंशियल सर्विसेज के आती है। सो इन दे वर्करस नू भी एम्प्लॉयज़ नू भी कि स्ट्राइक ते जाना चाहिए है। गवर्नमेंट ने यह सारी की सारी स्ट्राइक इलीगल डिकलेयर कर दिती। गवर्नमेंट ने कोई भी डिमांड स्ट्राइकिंग वर्कर्स की नहीं मनी एंड उन्होंने बहुत सारे लीडर्स नू अरेस्ट भी कर लिता गया। टेरिटोरियल आर्मी लगाई गई ताकि रेलवे ट्रैक्स की प्रोटेक्शन हो सके। सो इस तो बाद 20 डेज़ की स्ट्राइक तो बाद इनू कॉल ऑफ कर दिता गया, स्ट्राइक वापस ले ली गई विदाउट एनी सैटलमेंट, किसी भी तरह की सैटलमेंट तो बाद। दिस इज़ ऑल विद टूडेज़ टॉपिक बेटा। इफ यू हैव एनी डाउट रिगार्डिंग दिस रीडियो बुक वेल गो थ्रू द बुक देन ओनली यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड द चैप्टर। दीज थ्री टॉपिक्स वी हैव डन टूडे, द बैकग्राउंड ऑफ एमरजेंसी दैट इज़ योर इकोनॉमिक कंटेक्सट एंड द प्रोटेस्ट इन Gujarat and Bihar, students protest that were your movements of Gujarat and Bihar and railway strike of 1974. This is all with today's topic. If you have any doubt, you can call me, you can ask in our WhatsApp group. Thank you. Have a great day.